हेलो फ्रेंड्स, अगर आप सर्दी जुकाम खांसी से परेशान हैं तो ये वीडियो आप ज़रूर देखें। मैं डॉक्टर शमी मलिक आज मैं आपको एक होम रेमेडी बताने वाला हूँ जो सर्दी जुकाम खांसी के लिए बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है, और वो नुस्खा है अदरक और शहद। इसको इस्तेमाल करने का तरीका यह है कि थोड़ी सी अदरक लेके उसको कुचल के उसका जूस निकालें और आधा चम्मच जूस उसमें 1 चम्मच शहद मिला के रोज़ाना सुबह शाम चाट लिया करें। अगर ऐसा करने में आपको प्रॉब्लम है तो थोड़ी सी अदरक कुचल के उसको 1 कप पानी में बॉयल कर लें और उसके बाद उसमें शहद मिला के सुबह शाम 2 बार पी लिया करें। ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और फॉलो भी कर लें।